हे गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों, आज मैं आया हूँ मांझी स्टेशन पर, जो कि मेरा गांव का स्टेशन है, और बनाने वाला हूँ यहाँ का ब्यूटीफुल ब्लॉग। तो चलिए शुरू करते हैं। पाँच किलोमीटर की दूरी पर मछनपुरा ढाला के पास यहाँ पर मिलता है